OpenAI ने अपना पहला हार्डवेयर लॉन्च कर दिया है और ये कोई फोन या फिर स्मार्ट ग्लासेस जैसा सिस्टम नहीं है। सबको लगता था OpenAI लॉन्च करेगा कोई फैंसी सी डिवाइस, स्मार्ट ग्लासेस या फिर Alexa जैसा सिस्टम, पर उन्होंने लॉन्च किया है ये 13 इंच मैकेनिकल कीबोर्ड। नाम है कोडेक्स माइक्रो। ये डेवलपर्स के लिए है। एक बटन दबाओ, कोड डिबग हो जाएगा, एक बटन दबाओ, कोड डिप्लॉय हो जाएगा और एक बटन से सारा कोड टेस्ट हो जाएगा। ये सिर्फ एक कीबोर्ड नहीं है, ये OpenAI का तुम्हें सिग्नल है कि वो फोन नहीं बनाना चाहते, आपके वर्क स्टेशन के अंदर घुसना चाहते हैं। और एक नई डिवाइस भी आ रही है जिसमें ना कोई स्क्रीन है ना कोई सिस्टम है, सिर्फ वॉइस से ऑपरेट करोगे और AI अपने आप एक्शंस परफॉर्म करेगा। मुझे तो ये डिवाइस एकदम बढ़िया लग रही है। आपके क्या रिएक्शन है ये बता दो यार कमेंट्स में। नहीं तो फिर जब डिवाइस हमारे पास आ जाएगी अच्छे से रिव्यू भी कर लेंगे और एकदम चला के भी देख लेंगे।